हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनुजिंदल डॉट इन। सो जैसा कि आपको पता है कि सेबी ग्रेड एग्जाम का नोटिफिकेशन आने वाला है। वी आर एक्सपेक्टिंग द नोटिफिकेशन टू कम इन जनवरी और फेब्रवरी। ओके, सो आई होप आप लोगों ने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी होगी। सो इन टूडेज वीडियो आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू दैट वॉट इज द सैलरी स्ट्रक्चर इन सेबी ग्रेड ए पोस्ट। ओके, सो सेबी ग्रेड ए ऑफिसर की जो पोस्ट है, आपको पता है इट इज़ अ वेरी प्रेस्टिजियस पोस्ट एंड सेबी टेक्स वेरी गुड केयर ऑफ इट्स एम्प्लॉयज। इट गिव्स अ लॉट ऑफ बेनिफिट्स, लॉट ऑफ परक्विजिट्स एंड लॉट ऑफ अलाउंसेज टू सेबी ग्रेड ए ऑफिसर। सो इन टूडेज वीडियो वी विल डिस्कस दैट वॉट इज द ग्रॉस सैलरी, वॉट इज द सी टी सी मीन्स कॉस्ट टू कंपनी, एंड वॉट इज द इन हैंड सैलरी। ओके, so let's start. So in the last year notification of SEBI grade examination, the pay scale of grade A officer was 28,150. So the gross pay starts from 28,150 and then there are annual increments and finally the grade pay or the basic pay becomes 55,600 in the 17th year. Okay, and apart from this basic pay, there are other emoluments which are given, like SEBI's contribution to national pension scheme, grade allowance, special allowance, dearness allowance, family allowance and local allowance, and it amounts to 1,07,000 per month. So if you are not taking the accommodation given by SEBI, then the gross salary comes out to be 1,07,000 per month. But if you are taking accommodation, then it will be 73,000 per month. Okay, so this difference of 34,000, it is due to HRA. Okay, so agar aap government quarter aur agar aap SEBI quarter, SEBI ke quarters agar aap nahi lete hain, to aapko uske badle HRA diya jayega aur aapko jo gross salary hogi wo hogi 1,07,000. बट अगर आप अकोमोडेशन का बेनिफिट यूज करेंगे तो आपको जो सैलरी दी जाएगी वो होगी 73,000 एंड दिस इज रिगार्डिंग मुंबई। अगर आपकी पोस्टिंग मुंबई में है तो, क्योंकि एचआरए जो होता है वो हर सिटी टू सिटी वेरी करता है, बिकॉज हर सिटी में कॉस्ट ऑफ लिविंग अलग होता है। ओके, तो दिस इज 1,07,000 एंड 73,000। इसके अलावा बहुत सारे अलाउंसेस भी हैं जो सेबी देता है, वो भी हम इस में ऐड करते हैं 1,07,000 में, तब हमारे पास आती है सीटीसी, वो भी हम डिस्कस करेंगे। सो बेसिकली दिस इज फॉर ग्रेड ए ऑफिसर, बट देयर आर इफ यू गेट प्रमोटेड, सो ग्रेड ए ऑफिसर आफ्टर प्रमोशन बिकम्स ग्रेड बी ऑफिसर, देन ही बिकम्स ग्रेड सी ऑफिसर, देन ग्रेड डी, ई, एफ, and then after that he becomes an executive director. So this is the career path or this is the career progression for a grade A officer. He can get promoted to grade B officer, then grade C, D, E, F and finally executive director. And grade A officer is also called assistant manager. Okay, he is also called assistant manager. And these are some other benefits and other allowances which are given to a grade A officer, लाइक लीव फेयर कंसेशन। सो लीव फेयर कंसेशन जो होता है वो एल टी सी ही होता है, लीव ट्रेवल कंसेशन। ओके, देन मेडिकल एक्सपेंसिस, आई रिफ्रैक्शन, आई रिफ्रैक्शन इज बेसिकली स्पेक्टेकल्स अलाउंस। ओके, अलाउंस फॉर स्पेक्टेकल्स, देन एजुकेशन अलाउंस फॉर चिल्ड्रन ऑफ ग्रेड ए ऑफिसर, देन फाइनेंशियल डेलीज, फाइनेंशियल डेलीज मीन्स न्यूज पेपर अलाउंस। ओके, फाइनेंशियल डेली मीन्स न्यूज पेपर अलाउंस, देन बुक ग्रांट। ओके, briefcase allowance is also given. This is a very unique allowance, like in old times it used to be given by different organizations and government, but SEBI is giving it now also, briefcase allowance. Then conveyance expenses is basically traveling expenses. So the grade A officer gets money for petrol. Okay, then house cleaning allowance, then staff furnishing scheme. Staff furnishing scheme is basically furniture allowance. Then scheme for purchasing computers, subsidized lunch facility, so there is a good canteen facility available where the grade A officer can have lunch at a very subsidized rate, and other benefits as admissible to a officer in grade A. So now we will discuss them in detail. Okay, so sabse pehle main discuss karunga aapke sath basic pay. Okay, to basic pay jaise maine aapko bataya tha,
28,150 से स्टार्ट होता है, तो इन द फर्स्ट ईयर यू विल बी गेटिंग अ बेसिक पे ऑफ 28,150, देन फॉर द नेक्स्ट फोर ईयर्स यू विल गेट एनुअल इंक्रीमेंट ऑफ 1,550 रुपीज, ओके. सो दिस इज द सेकेंड ईयर बेसिक पे, थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर एंड फिफ्थ ईयर. सो इन द फिफ्थ ईयर योर बेसिक पे बिकम्स 34,350, ओके. देन फॉर द नेक्स्ट सेवन ईयर्स द ग्रेड ए ऑफिसर विल गेट एनुअल इंक्रीमेंट ऑफ 1,750 रुपीज, ओके. सो सिक्स्थ ईयर बेसिक पे इज 36,100, देन सेवेंथ ईयर, एट्थ ईयर, नाइन्थ ईयर, टेंथ, इलेवेंथ, एंड इन द ट्वेल्थ ईयर द बेसिक पे बिकम्स 46,600. नाउ आफ्टर 12 ईयर्स देर इज अ एफिशियंसी ब्रेक. ईबी मीन्स एफिशियंसी ब्रेक. सो वॉट इज द मीनिंग ऑफ दिस एफिशियंसी ब्रेक? बेसिकली दिस मीन्स कि 12 सालों के बाद जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होगी वो चेक करेगी कि क्या आपने इन 12 सालों में जो काम किया है, जो आपकी परफॉर्मेंस रही है, क्या वो अच्छी रही है या फिर वो बिलो पार परफॉर्मेंस थी. तो अगर आपकी परफॉर्मेंस बिलो पार होती है या आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होती है तो जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होती है वो आपके इंक्रीमेंट्स को रोक सकती है. बट अगर अथॉरिटी को लगता है कि नहीं आपने काम अच्छा किया है तो आपके इंक्रीमेंट्स कंटिन्यू रहेंगे, ओके. सो आफ्टर 12 ईयर्स फॉर द नेक्स्ट फोर ईयर्स यू विल गेट एनुअल इंक्रीमेंट ऑफ 1,750 अगेन, 13th ईयर, 14th ईयर, 15th ईयर, 16th ईयर, एंड इन द 17th ईयर देर इज एन इंक्रीमेंट ऑफ 2,000 रुपीज. सो इन द 17th ईयर योर सैलरी, योर बेसिक पे बिकम्स 55,600, ओके. नाउ दिस इज द केस व्हेन यू आर एट द पोस्ट ऑफ ग्रेड ए ऑफिसर. लेकिन आप खुद सोचिए, आपके प्रमोशंस भी तो होंगे. ऐसा तो बहुत रेयरली ही होगा कि आप 17 के 17 साल ग्रेड ए की पोस्ट पे ही रहें. आप ग्रेड बी ऑफिसर भी बनेंगे, आप ग्रेड सी ऑफिसर भी बनेंगे, ओके. सो अगर आप ग्रेड बी या ग्रेड सी ऑफिसर पे पहुंच जाएंगे तो आपकी जो बेसिक पे है वो बढ़ जाएगी, ओके. सो ये आपको ध्यान रखना है. नाउ नेक्स्ट इज बेसिक इमोल्यूमेंट्स, ओके. सो बेसिक पे तो हम डिस्कस कर चुके हैं. बेसिक पे के अलावा आपकी सैलरी का और आपकी सैलरी में और क्या क्या चीजें इंक्लूड होती हैं? सो सबसे पहले आता है आपका डियरनेस अलाउंस, ओके, विच इज कॉल्ड डीए. तो डीए क्या होता है? इसको हिंदी में बोलते हैं महंगाई भत्ता. तो बेसिकली हमें पता है कि हर साल इन्फ्लेशन इन्फ्लेशन होता है, उससे क्या होता है, हर साल चीजों के दाम बढ़ जाते हैं, ठीक है. तो आपकी सैलरी भी तो बढ़नी चाहिए ना, क्योंकि अगर आपकी सैलरी सेम रहेगी तो आप चीजों को कैसे खरीद पाएंगे, क्योंकि सामान जो है मार्केट में जो चीजें हैं उनके तो प्राइसेस बढ़ रहे हैं, लेकिन अगर आपकी सैलरी कांस्टेंट रहेगी तो प्रॉब्लम है. इसलिए डियरनेस अलाउंस दिया जाता है. देन फैमिली अलाउंस, स्पेशल अलाउंस, लोकल अलाउंस, ठीक है. उसके अलावा सेबीज कंट्रीब्यूशन टू एनपीएस. एनपीएस क्या होती है? नेशनल पेंशन स्कीम. ये स्टार्ट हुआ था 2004 में. ये वाली स्कीम जो है पेंशन स्कीम, ये 2004 में स्टार्ट की गई थी. तो एनपीएस में जो होते हैं दो कंट्रीब्यूशन होते हैं, एक होता है एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन और एक होता है इंप्लॉयज कंट्रीब्यूशन, ओके. तो इंप्लॉयर यहां पे हो गया सेबी और इंप्लॉई हो गया आपका ग्रेड ए ऑफिसर, ओके. तो यहां पे जो हम बात कर रहे हैं सिर्फ सेबी के कंट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं. तो आपकी सैलरी में जो हम इंक्लूड कर रहे हैं वो सेबी के कंट्रीब्यूशन को इंक्लूड कर रहे हैं, ओके. सो दीज आर द बेसिक इमोल्यूमेंट्स. और इन सब का जो टोटल आता है, जो मैंने डिस्कस किया था, वो आता है 1,07,000 अगर आप अकोमोडेशन नहीं ले रहे हैं, विदाउट अकोमोडेशन. पर अगर आप अकोमोडेशन ले रहे हैं तो 73,000 आता है. एंड दिस इज एन अप्रोक्सीमेट फिगर. ये कोई एकदम एग्जैक्ट फिगर नहीं है, ये एक अप्रोक्सीमेट फिगर है, ओके. और जो डिफरेंस है इन दोनों फिगर्स में 34,000 का, वो होता है एचआरए, हाउस रेंट अलाउंस, ओके. नाउ नेक्स्ट इसके बाद क्या आते हैं? अदर अलाउंसेस आते हैं. तो मैंने आपको बताया है कि सेबी जो है वो बहुत सारे अलग अलग टाइप के अलाउंसेस और बेनिफिट्स देता है अपने एम्प्लॉयज को. तो ग्रेड ए ऑफिसर की बात कर रहे हैं हम, तो उनको पेट्रोल अलाउंस मिलता है 200 लीटर्स पर मंथ. तो लेट्स से अगर पेट्रोल का प्राइस 100 रुपीज है तो 20,000 पर मंथ मिल जाता है पेट्रोल अलाउंस. उसके अलावा ब्रीफ केस अलाउंस मिलता है 4,000, बट वो ईयरली मिलता है, वो मंथली नहीं मिलता. देन बुक ग्रांट अलाउंस 7,000 ईयरली. देन मेडिकल अलाउंस 52,000 ईयरली. देन स्पेक्टेकल्स अलाउंस 4,000 वंस इन टू ईयर्स. देन न्यूज़पेपर अलाउंस इज 800 to 1,000 पर मंथ.
देन हाउस होल्ड क्लीनिंग इज 5,000 पर मंथ, बट अगेन इसको भी क्वार्टरली दिया जाता है, मंथली नहीं दिया जाता। देन टेलीफोन अलाउंस इज 2,700 पर मंथ, इट इज ऑल्सो पेड क्वार्टरली। देन लैपटॉप अलाउंस 40,000 वंस इन 4 ईयर्स, फर्नीचर अलाउंस 1,80,000 वंस इन 5 ईयर्स, एंड चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस ऑफ 7,000 पर मंथ। तो और उसके अलावा दो फैसिलिटीज और है, एक तो है सब्सिडाइज लंच। तो सेबी के जो ऑफिसेज हैं उनमें इम्प्लॉयज को लंच मिलता है, वो भी काफी ज्यादा नॉमिनल रेट्स पे। ओके, एंड देन लीव फेयर कंसेशन, जो मैंने आपको बताया एलटीसी जो होता है, लीव ट्रेवल कंसेशन और लीव फेयर कंसेशन, ये एक ही बात है। इसमें जो सेबी ग्रेड ऑफिसर है उनको वंस इन टू ईयर्स वो वकेशन पे जा सकते हैं अपनी फैमिली के साथ, और उसका उनको रीएम्बर्समेंट मिल जाता है। मतलब बेसिकली एक फिक्स्ड अमाउंट मिलता है, तो अगर उन खर्चा ज्यादा होगा उस फिक्स्ड अमाउंट से तो वो आपको बियर करना पड़ेगा, लेकिन एक आपको फिक्स्ड अमाउंट मिलता है अपनी फैमिली के साथ जाने के लिए वंस इन 2 ईयर्स। ओके, तो ये सारे बेनिफिट्स दिए जाते हैं। सो इन द प्रीवियस स्लाइड आई टोल्ड यू द ग्रॉस इमोल्यूमेंट्स इज इक्वल टू 1,07,000। ओके, नाउ इफ यू एड दिस अलाउंसेस इन टू दिस 1,07,000 फिगर, सो इफ आई कन्वर्ट ऑल दीज अलाउंसेस इन टू पर मंथ बेसिस, सो द फिगर इज आई विल गेट इज 1.5 लैक्स पर मंथ, 1.5 लैक्स पर मंथ। सो दिस इज द मंथली सी टी सी, एंड इफ आई वॉन्ट टू कैलकुलेट एनुअल सी टी सी इट विल बी 17 to 18 लैक्स। ओके, दिस इज द एनुअल कॉस्ट टू कंपनी। नाउ एज आई टोल्ड यू सम ऑफ दिस फिगर्स आर मंथली एंड सम ऑफ दिस फिगर्स आर ईयरली। ओके, सो इफ यू लुक एट द सैलरी इन हैंड, ओके, और इफ यू लुक एट द सैलरी स्लिप ऑफ अ सेबी ग्रेड ऑफिसर, सो यू विल टेक दिस 1,07,000 फिगर एंड यू विल एड पेट्रोल अलाउंस विच इज 20,000 रुपीज अप्रॉक्सीमेटली। ओके, एंड देन न्यूज पेपर अलाउंस इज ऑल्सो मंथली। ओके, एंड आफ्टर दैट एजुकेशन, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस इज ऑल्सो गिवन मंथली, बट यू विल गेट एजुकेशन अलाउंस ओनली वेन यू हैव चिल्ड्रन। सो अगर आपने न्यूली ज्वाइन किया है सेबी को और आपकी शादी भी नहीं हुई है, तो आपको चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस नहीं मिलेगा। सो इफ यू एड दिस फिगर्स अप्रॉक्सीमेटली यू विल गेट 1,28,000, ओके, एज योर ग्रॉस सैलरी। ओके, नाउ फ्रॉम दिस यू विल हैव टू माइनस सर्टेन डिडक्शंस लाइक एनपीएस। सो एनपीएस एज आई टोल्ड यू, एनपीएस का कॉन्ट्रीब्यूशन सेबी भी करेगा और आप खुद भी करेंगे, एंड देन देयर इज इनकम टैक्स। ओके, एंड ऑल्सो नाउ एनपीएस इट इज इट विल अप्रॉक्सीमेटली कम आउट टू बी 16,000, 8,000 ईच। ओके, एंड देन देर इज इनकम टैक्स एंड देन देर इज हाउस रेंट अलाउंस। ओके, सो इफ यू आर नॉट टेकिंग अकोमोडेशन देन यू आर गिवन हाउस रेंट अलाउंस, सो यू विल मेक द डिडक्शन ऑफ हाउस रेंट अलाउंस। सो अप्रॉक्सीमेटली योर इन हैंड सैलरी विल कम आउट टू बी 65,000 पर मंथ। योर इन हैंड सैलरी विल कम आउट टू बी अप्रॉक्सीमेटली 65 to 70,000। सो सैलरी विल रेंज बिटवीन 65 to 70,000 पर मंथ, बट दिस इज इन हैंड सैलरी। ओके, यू हैव टू बी वेरी श्योर दिस इज इन हैंड सैलरी, अदरवाइज सी टी सी इज 1.5 लैक्स पर मंथ। ओके, विच इज अप्रॉक्सीमेटली 17 to 18 लैक्स पर एनम। सो यू हैव टू लुक एट द सी टी सी ऑल्सो बिकॉज यू आर गेटिंग सो मच बेनिफिट्स, बट इफ यू टॉक अबाउट इन हैंड सैलरी देन इट इज 65 to 70,000 पर मंथ। ओके, सो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, मैंने बहुत ही डिटेल में आपको समझाने की कोशिश करी है सैलरी के डिफरेंट कंपोनेंट्स को, ताकि आपके माइंड में कोई भी किसी भी तरह की कंफ्यूजन ना रहे। ओके, सो आई विल कम अप विद मोर सच वीडियोस ऑन डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स रिलेटेड टू सेबी ग्रेड एग्जामिनेशन। सो गाइस प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल, लाइक दिस वीडियो, ओके, एंड स्टे ट्यून टू आवर चैनल फॉर मोर अपडेट्स ऑन अदर टॉपिक्स ऑफ सेबी ग्रेड एग्जामिनेशन। सो ऑल द वेरी बेस्ट फ्रेंड्स, हैव अ नाइस डे।